الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ما شاء الله ہر سال کی طرح اس سال بھی محمدی مسجد میں آپ سب نے پورے قرآن کریم کو ایک بار سنا اور آج قرآن کریم جو تراویح کی نماز میں جو پڑھا جا رہا تھا وہ ختم ہوا اور یہاں پھر کیونکہ کبھی کبھی لوگ بار بار سنتے ہیں اور آپ کی امت کے علماء بار بار بتاتے بھی کہ آج قرآن ختم ہوا ہے تراویح ختم نہیں ہوئی. دیکھیے پچھلی امت اور اس امت میں یہی فرق ہے. جو غلط چیز ہوتی تھی سماج میں پچھلی امتوں کے علماء بھی اپنے ماننے والوں کی اصلاح کرتے تھے, انہیں بتاتے تھے کہ یہ تم غلط کر رہے ہو. لیکن وہ ایسی قوم تھی کہ ماننے کو تیار نہیں, علماء کہتے چلے جا رہے وہ سننے کو تیار. تو ایک وقت ایسا آیا کہ علماء نے سوچا یہ تو مانتے ہی نہیں ہماری بات, تو انہوں نے تبلیغ چھوڑ دی. جو بھلائی کا وہ حکم دیتے تھے چھوڑ دیا, برائی سے روکتے تھے روکنا چھوڑ دیا. یہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہ آیا. علماء اپنی ڈیوٹی سے پیچھے ہٹ جائیں, اور وہ ایسی برائیاں بھی تھیں جن سے روکنا بھی بہت ضروری تھی, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ناراض ہو کر عذاب نازل کر دیا. صرف یہ امت مصطفیٰ کی خصوصیت. قرآن کریم کی جس آیت کریمہ کی تلاوت میں نے بھی آپ کے سامنے کیا جسے میں نے عنوان بنایا, اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا تم بہترین امت ہو امت مصطفیٰ کی. پچھلی امتوں سے ناراض ہوئے ان کے علماء سے مبلدین, مگر اس امت کے بارے میں فرمایا کہ تم بہترین امت ہو اخرجت للناس, تم لوگوں کے لیے ظاہر کیے گئے, لوگوں کے لیے تم لائے گئے ہوئے دنیا میں, انسانوں کے لیے. تأمرون بالمعروف, تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتے رہتے ہو. وتنہون عن المنکر, تم برائی سے روکتے رہتے ہو. تؤمنون باللہ, اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو. یہ مصطفیٰ کی امت کا شیوا اور طریقہ, یہ ان کا جذبہ ہے. یہاں بھی قوم ایسی ہے جو بہت سی باتوں کو نہیں سنتی مگر علماء بتاتے رہتے. اب جن کی ذمہ داری بتانا ہے وہ بتاتے رہیں اپنی ذمہ داریوں سے فارغ, مگر آپ سن کے ٹالتے رہے. اس امت کے علماء اس امت کے علماء کی طرح نہیں, لیکن سننے والوں کو بھی ان کی طرح نہیں ہونا چاہیے. میرے دوستوں, وہ بہت بڑے بڑے جرم تھے, لیکن جرم تو جرم ہے نا. رسول جس چیز کو قائم کرنے کو کہہ دے تم اسے چھوڑ دو, یہ سوچ کے کہ آج قرآن کریم پورا ہو گیا ہے لہذا کل سے تراویح غائب, یہ بڑی نافرمانی ہے. یہ تم اس روش سے ہٹ رہے ہو جس کے لیے رمضان آیا ہے.
جب چاند دیکھو تراویح شروع اور عید کا چاند دیکھو تراویح ختم. 29 کا جب آپ چاند دیکھیں گے اگر اس دن چاند ہو گیا تو اب تراویح نہیں ہو, چاند نہیں ہوا تو اس رات کو بھی تراویح پڑھنا. یہ ایک سچے مسلمان کی پہچان ہے میرے دوستو. اس لیے آپ کو بار بار بتایا جاتا ہے جب جب جہاں جہاں جس جس مسجد میں قرآن کریم ختم ہوتا ہے ہمارے علماء یہ بتاتے ہیں کہ آج قرآن ختم ہوا ہے دوستو, تراویح ختم نہیں ہوئی. کیونکہ رمضان آیا ہی اس لیے ہے کہ تمہیں رات میں نماز پڑھوائے, وہ فرض نماز کے علاوہ جو نماز رسول نے پڑھی, جو نماز صحابہ نے پڑھی, جو نماز تابعین نے پڑھی اور 20 رکعت پڑھی, اس 20 رکعت کو آپ کو جب تک رمضان کی راتیں آپ کو ملتی رہیں گی آپ کو پڑھنا ہے. اور ایسی ہی عبادتوں کے بارے میں رسول نے فرمایا, من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, کہ جس نے رمضان کی رات میں عبادت کی ایمان اور احتساب کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے گناہوں کو بخش دے. رحمت کا عشرہ آج ختم ہوگا, خصوصی رحمت آج آخری رات ہے, دسواں رمضان کی 10 تاریخ شروع ہو چکی, کل دسواں ہوگا, کل مغرب بعد سے مغفرت کا عشرہ شروع ہوگا یعنی گناہوں کی بخشش کا عشرہ, خطاؤں کی معافی کا عشرہ, اور اسی رات سے خطائیں شروع ہو جائیں. اللہ وہ رات آئی تھی کہ اب تک تمہیں خصوصی رحمت ملی, اب جو رات آ رہی وہ یہ وہ رات ہے کہ تیرے وہ گناہ جو سال بھر بخشے نہیں گئے اس رات بخش دیے جائیں گے, اور اس رات کو ہم ضائع کر دیں. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ اس سہولت کے لیے کہ قرآن کریم میں جس رمضان کریم میں تراویح سنت موکدہ ہے, اور تراویح کے اندر 300 دن جب تک رمضان کی راتیں ہیں آپ کو تراویح پڑھنا سنت موکدہ ہے, جسے چھوڑ نہیں سکتے آپ. یہ تو رسول رحیم و کریم کا فضل ہے, ان کا احسان کہ رسول نے نماز قائم کی, ایک دن پڑھی, دو دن پڑھی, دیکھا لوگوں کا ذوق شوق بڑھ رہا. وہ آپ کی طرح نہیں تھے وہ لوگ رسول کے ماننے والے, یہاں تو رمضان میں دن بدن کم ہوتے جاتے ہیں لوگ نماز, جو جذبہ پہلے دن دوسرے دن تیسرے دن دیکھا جاتا ہے بعد کے دنوں میں کم ہوتا جاتا ہے. وہاں پہلی رات قائم کیا کچھ لوگ آئے, دوسری رات اور لوگ بڑھے, رسول نے دیکھا لوگ بڑھتے جا رہے ہیں تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود نہیں گئے اگلی رات میں, اور اگلے دن صحابہ کو بتایا کہ تمہارا ذوق شوق دیکھ کے میں نے اپنے کو روک لیا کہ تم اس طرح پورے رمضان لگا رہو گے اور میں بھی موجود رہا تو یہ نماز بھی تمہارے لیے واجب ہو جائے گی. میں جانتا ہوں میری عمر اس واجب کو ادا کرنے اس کے لیے آسان نہیں ہوگا, وہ بہت شاک محسوس کرے. تو رسول نے اپنی امت کا خیال رکھتے ہوئے اس کو روک دیا, وہ نماز جو رسول کو پسند, لیکن پھر بھی سنت موکدہ ہے. یا ہم نفل نماز کی طرح نہیں ہے کہ چاہے پڑھو چاہے نہ پڑھو, یہ وہ سنت ہے جو تمہیں پڑھنا ہی پڑے گا, اسے چھوڑنا جائز نہیں. تو رمضان کی راتوں میں دوستو یہ بڑا اچھا موقع رہتا ہے, گھر پہ کوئی بھروسہ نہیں آپ پڑھیں نہ پڑھیں, لیکن ایک ایمان کی خوشی جب آپ پڑھیں گے التزام کے ساتھ تو ضرور حاضر ہوا کریں. جیسے ختم قرآن کی ہو, قرآن کا ختم, یہ بھی میں بتا دوں, ایک ہے نماز تراویح جو پورے رمضان سنت موقع ہے, اور اس تراویح کی نماز میں کم سے کم ایک بار قرآن کو ختم کرنا یہ سنت موقع ہے اہل محلہ کے. اگر محلے کی مسجد میں جماعت قائم ہو گئی یا قرآن ختم ہو گیا سب بری ہو گئے پورے محلے والے, لیکن اگر قرآن ختم نہیں ہوا تو سنت موقع تھا ہونا چاہیے. تو رمضان کی ساری راتوں میں نماز پڑھنا تراویح کی سنت موقع تھا, اور اس نماز میں کم سے کم ایک بار قرآن ختم کرنا یہ بھی سنت موقع تھا. تو ایک بار آپ نے ختم کر لیا یہ عبادت آپ سے ہو گئی. ابھی تراویح تو پورے رمضان تک پڑھنا سنت موقع تھا, آپ چاہتے تو 300 رات میں ایک ایک پارہ پڑھتے, یہ کوئی ضروری نہیں تھا کہ 6-6 دن کر کے ختم کیجیے وہ بستر باندھ دیتے, نہیں یہ اس لیے کہ بھائی چلیے کچھ لوگ
है कि जो ख़त्मे कुरान के बाद तरावी तो पढ़ेंगे, कहीं और पढ़ लेंगे, या ये शौक होता है कि एक बार कुरान खत्म कर लें। एक बार कुरान खत्म करना सुन्नत मौकदा है, एक बार और करना इसमें भी फजीलत है, और एक बार और तीसरी बार खत्म करना ये अफजल है। इस नीयत से लोग जल्दी जल्दी खत्म करें वो अच्छी बात है, और इस नीयत से जल्दी खत्म होगी अगली रात से पढ़ना ही नहीं, ये तो गुनाह। तरावी आप पढ़े इसके बाद इसे आप छोटी तरावी कहते हैं, कल सूरतों के साथ होती है, वो कल से टाइम होगी यहाँ पर, उसमें भी आपको इसी तरह आना नहीं आ सके तो याद रखिए, जिस तरह आप मस्जिद में आके नमाज नहीं पढ़ सके तो घर में पढ़ते हैं, तो घर में आपको पढ़ना चाहिए उसको, घर में आप जमात कर सकते हैं, चंद लोग मौजूद है तो घर में जमात करके पढ़ लीजिए, या जैसे जिसको मौका मिले, लेकिन ये याद रखिएगा कि जब तक रमजान खत्म नहीं होगा आपकी तरावी भी खत्म नहीं होगी। तो अशरे मगफरत आपके लिए शुरू हो रहा है, रब्बे कदीर फरमा रहा है इसी उम्मत के लिए कि तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों को भलाई का हुक्म देते हो, बुराइयों से रोकते हो। उलमा अपनी ड्यूटी पूरी करते हैं, आपको अपनी ड्यूटी पूरी करना है। जिस दिन आप अपनी ड्यूटी पूरी करना शुरू कर दोगे मुसलमान, अल्लाह ताला फरमा रहा तुम आए हो लोगों के लिए, अरे तुम हो लोगों के लिए एहसान, तुम्हारे ऊपर कोई एहसान नहीं कर सकता। ये जो आवाजें उठती है ना कि फला पार्टी मुसलमानों के साथ, फला पार्टी, हमें किसी की जरूरत नहीं, सबको तुम्हारी जरूरत है, तो तुम्हारा रब ये फरमा रहा, कुरान ये कह रहा है, उख्रिजत लिन्नास कुंतुम खैरा उम्मतिन उख्रिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों के लिए निकाली गई हो, तुम लोगों की रहनुमाई के लिए, तकमुरून बिल मारूफ, तुम लोगों को भलाई की बातें बताओगी, भलाई का हुक्म देते, तन्हाउन अलिल मुनकर, तुम लोगों को बुराई से बचाते हो, तो इसका मतलब तुम्हारी वजह से अमन व अमान है दुनिया में। कोई चीज जिस चीज के लिए होती है, जब तक वो चीज है जिस चीज के लिए वो आई है वो चीज है। देखिए एक दवा है, दवा मार्केट में आती है बीमारी के लिए, जब जब कोई बीमारी हुई दवा नई नई दवा ईजाद हुई, दवा नहीं आती थी लोग मरने लगते थे, लेकिन उस बीमारियों का इलाज आने दवा आने लगी तो लोग ठीक होने लगे। लेकिन हर दवा बनाने वाली कंपनी जानती है कि जो बीमारी खत्म हो गई है होती ही नहीं है, उसकी दवा कोई नहीं बनाता, इलाज उसी चीज का होगा जो बीमारी हो, तो बीमारी ही नहीं उसकी दवा क्यों, तो जब तक बीमार उस तरह के रहेंगे दवा रहेगी। मेरे दोस्तों मुसलमान दवा की तरह पे रुको, बीमारियों को दूर करने के लिए जो रूहानी बीमार लोग हैं, जो शिर्क में मुबतला है, जो कुफ्र में मुबतला है, जो गुनाहों में मुबतला है, उनको अच्छा बनाने के लिए अल्लाह ताला ने मोहम्मद मुस्तफा की इस उम्मत मुस्लिमा को भेजा। और जरूरी यही है दवा खुद बीमार हो तो, जिस चीज से इलाज करना हो वही बीमार हो, तो पहले हमें अपने आप को सही करना होगा। ये रमजान हमें सुधारने के लिए आया, हमने पिछले जुमा को भी कहा था टारगेट बनाओ तब देखो तुम्हें क्या कामयाबी मिलती, तुम एम बनाओ इस रमजान से तुम क्या हासिल करना चाहते हो, ये रोजे तुमने क्यों रखे, ये तरावी क्यों पढ़ी, कोई टारगेट है कि नहीं है, बस ऐसे ही जब एक टारगेट बनाओगे, अल्लाह ताला ने तो टारगेट दे दिया लाल लकुन तक का पूर्ण, तुम परहेजगार हो जाओ यही तुम्हारा टारगेट होना चाहिए। रोजों का और कोई मकसद नहीं है, एक ही मकसद अल्लाह फरमाता है लकुन तक का पूर्ण, तुम परहेजगार हो जाओगे, परहेजगारी के जीने पे तुम पहला कदम रखोगे तो दिन में ये रोजा और रात में ये कुरान कयामत के दिन तुम्हारे लिए शिफात करेगा। रोजा कहेगा ए अल्लाह दिन में मैंने इसे भूखा प्यासा रखा, खाने से दूर रखा, तेरे लिए मौला मैंने इसे हर चीज से दूर रखा, इसके गुनाहों को तू बख्श दे। कुरान कहेगा ए मौला रात में ये मेरी वजह से जागा, थका था मगर फिर भी नमाज में खड़ा होकर मुझे सुनता रहा, मौला तू इसके गुनाहों को बख्श। आओ तो पहला कदम तो रखो उस सीढ़ी पे, तब तुम्हें इस तरावी का फैज मिलेगा, कुरान की तिलावत का भी फैज मिलेगा और दिन के रोजों का भी फैज मिलेगा। और जब हम भी
सुधार हो गया ना। आज जो हमारे मुल्क के हालात हैं बहुत अच्छे नहीं है। इस मुल्क में डेमोक्रेसी हो, इलेक्शन के टाइम कैसा कैसा माहौल, पार्टीज कैसी कैसी बातें कर रही हैं, दूसरे मुल्क वाले हंस रहे होंगे हमारे मुल्क के नेताओं पर, लीडरों पर, ये कैसी कैसी बात करते हैं और हमारी कौम को खिलौना समझा जाता है। हम खिलौना बना के नहीं आ भेजेंगे यहाँ पर किसी के लिए, हम खिलौना बनकर नहीं आए, हम अपने तब्दील करके तो देखो तुम किस लिए आए हो, सारी दुनिया को नजर आएगा तुम किस लिए आए हो, तुम उसी लिए आए हो जिसलिए संजर से मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेर में आए, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, तुम उसी लिए आए हो सिमनान छोड़कर जिसलिए मखदूम अशरफ की छोछा में आए हो, तुम उसी लिए आए हो जिसके लिए गाजी सरकार पहलाइश में आए हो। हमें अपने इन पेशवाओं, इन लीडरों, इन रहनुमाओं के नक्शे कदम पर चलना, तब जाके हमें कामयाबी मिलेगी, तब जाके हमें अपनी जिंदगी का मकसद समझ में आएगा। टारगेट तय करो अपने लिए और अपने बच्चों के लिए, अपने बच्चों को सिखाओ कि तुम दुनिया में आए हो किस लिए आए हो, ये रमजान है किस लिए, ये कुरान है किस लिए। अल्लाह ताला तो महबूब के सत्य में तुम्हारी तारीफ कर रहा, वो फरमा रहा है कौन तुम खैरा उम्मती, ये मेरे मुस्तफा की उम्मती हो, तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुम लोगों के लिए निकाले गए हो, लोगों के लिए साहिब किए, इन दिल नास, नास का मतलब इंसान, यानी सारे इंसानों के लिए तुम आए हो, बता दूंगा तुम आए हो, ये उम्मत मुस्लिम आई सारे इंसानों की। जब तक दवा आ रही है समझ में आता बीमारी है, और दवा आना बंद लोग समझ जाएंगे अब बीमारी भी खत्म, तो तुम जब तक हो तब तक मानवता मौजूद है, तब तक मनुष्य मौजूद है, तब तक इंसान मौजूद है। आज जो लोग कह रहे हैं ना कि हमें दुनिया को बचाना है, दुनिया की सुरक्षा करना है, इस्लाम के पैगाम को अपना लो, दुनिया सुरक्षित रहे। इसलिए जिस तरह जब तक दवा आती है लोग समझते हैं कि बीमारी मौजूद है, दवा आना बंद हो जाए मतलब अब बीमारी की खत्म। मेरे दोस्तों अल्लाह फरमाता हो रजत लन्ना, ए मुसलमानों तुम्हें दुनिया के लिए जाहिर किया गया है, यानी जब तक तुम आते रहोगे कयामत नहीं आएगी, जिस दिन तुम खत्म हो गए उस दिन कयामत आ जाएगी, क्योंकि अब सिर्फ बीमारियां बीमारियां रह जाएंगी। इसीलिए कहा जाता है कि मुसलमानों पर कयामत नहीं आएगी, कयामत आने से कई साल पहले इस दुनिया से मुसलमान रुखसत हो जाएंगे, विसाल कर जाएंगे। तो जब तक मुसलमान है गोया इंसान मौजूद रहेंगे, वो इंसानों की हिदायत के लिए, मुसलमानों का आना बंद होगा तो कयामत आ जाएगी। इसलिए अगर ये धरती वाले अभी और जीना चाहते हैं तो मुसलमानों को मिटाने की कोशिश ना करें, इस्लाम को आबाद रखने की कोशिश करें। जब तक ये परचम इस्लाम रहेगा, जब तक ये मुबल्लिगीन इस्लाम रहेंगे, जब तक भलाइयों से रोकने वाले मुसलमान रहेंगे, दुनिया में कयामत नहीं आएगी। तुम खैरा उम्मत, तुम बेहतरीन उम्मत हो, तो लोगों के लिए निकाले गए हो। आगे अल्लाह फरमाता तअमुरून बिल मारूफ, ये ड्यूटी है तुम्हारी, तअमुरून बिल मारूफ, तुम लोगों को भलाई का हुक्म। अब इससे हमें अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होना चाहिए कि अल्लाह फरमाना हम लोगों को भलाई का हुक्म दे और खुद सही ना हो। अपने आप एक इंसान सोचता है कि जो काम हमें दूसरों के लिए कहा गया वो सबसे पहले तो खुद के लिए करें, तो जब तुम दूसरों को किसी भलाई का हुक्म दोगे तो यकीनन सबसे पहले खुद उस पर अमल करोगे। तनहौन अनिल मुनकर, अल्लाह फरमाता है तुम बेहतरीन उम्मत हो, लोगों को बुराई से रोकते हो। कैसे रोकोगे बुराई से जब तुम खुद बुराई हो, जब तुम खुद जुआ में हो, जब तुम खुद शराब में हो, जब तुम खुद माँ बाप की नाफरमानी हो, जब तुम खुद पड़ोसियों को तकलीफ दे रहे हो, जब तुम खुद गलत बिजनेस में हो, जब तुम खुद झूठ बोलते हो, गालियां देते हो, जब तुम खुद नमाज छोड़ रहे हो, तो कैसे अपने किसी भाई को नमाज के लिए बुलाओगे। तो इसलिए तुम्हें पहले खुद बुराइयों से अपने आप को रोकना होगा, फिर तुम्हारी ड्यूटी है बुराइयों से रोकने के बाद, खुद को खुद की इस्लाह करने के बाद तुम दूसरों की इस्लाह करो। अब देखो इतना करने के बाद अब अल्लाह फरमाता वतुमिनून बिल्लाह, अब सही मानो में तुम अल्लाह पर ईमान रखने वाले हो। बेहतरीन उम्मत की जब अल्लाह तारीफ कर रहा कि तुम बेहतरीन उम्मत हो,
तो उम्मत की पहचान तीन चीज बताई, भलाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना और अल्लाह पर ईमान रखना। हालांकि अल्लाह पर ईमान रखना ये पहले होना चाहिए, सबसे बड़ी चीज तो ये है ना। बहुत से लोग बताई भलाई का हुक्म दे रहे हैं, बुराई से रोक रहे हैं, बहुत से समाज सोसाइटी आपको मिलेंगे, लेकिन खुदा पर ईमान नहीं रखते, इनकी सारी भलाइयां बेकार है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ईमान बिल्ला, उसको अल्लाह आखिरी में जिक्र कर रहा, और भलाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना, इसे पहले जिक्र कर रहा, ताकि इस उम्मत मुस्लिमा को पता चल जाए कि अल्लाह को ये भलाई का हुक्म देना कितना पसंद है। अल्लाह ये बताना चाहता कि तू पहले चाहता कि तू मोमिन बिल्ला कहलाए। अरे तू मोमिन बिल्ला कैसा मोमिन जो भलाई का हुक्म ना दे, जो बुराई से लोगों को रोके ना, वो मोमिन कैसा मोमिन है। इस आयत में ये इशारा किया जा रहा है दोस्तों, अहमियत बता जा रही है, खुदा की बारगाह में कितनी अहमियत है भलाई के हुक्म देने की, बुराई से रोकने की, यानी तबलीग करने की, लोगों को इसलाह करने की अहमियत कितनी है कि अल्लाह ने अपने ऊपर ईमान की बात को बाद में जिक्र किया, ताकि लोगों को पता चल जाए कि वो मोमिन मोमिन कैसा होगा जो भलाई का हुक्म ना देता हो। इसलिए असल मोमिन तो वही है जो भलाई का हुक्म दे, बुराई से रोके, अपने आप को मोमिन कहलाएगा। तो मैं बिल्ला और अल्लाह का ईमान हम पर, इसलिए उम्मत मुख्तसर बातें हम जानते हैं, रमजान की रात है, मसनूत रहती लोगों की शरीर का भी जल्दी होता है, और आजकल बहुत से ज़राए हैं, हर जुमा को बयान होता है, मुख्तलिफ आपके पास में वसाइल मौजूद हैं, भलाई सीखने का जरिया आपके पास हर तरह का मौजूद है, बस आपके अंदर शौक होना चाहिए, जो शौक सहाबा में होता था, जो शौक औलियाए किराम के मानने वालों के अंदर होता था, तो जमा होते थे खानकाहों में, जब खानका में बुजुर्ग जलवागर होते थे और उनके चाहने वाले किस तरह से आते थे, वो जो दर्स मिलना था तो दर्स उसी को मिलेगा जिसके अंदर दर्स हासिल करने का शौक होता, जज्बा होता, जज्बा पैदा करने की जरूरत है। हमें अपने अंदर, अपने बच्चों के अंदर हमें ये एहसास जगाना होगा कि इस्लामी तालीम क्या है वो सीखे। सहाबे किराम ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखा, तबलीग को आगे बढ़ाया, और कयामत तक इंशाअल्लाह ताला उम्मत मुस्लिमा में जो भी आलिम पर मौजूद रहेगा वो इस काम से पीछे नहीं हटेगा, करता रहेगा। ये दूसरी उम्मतें थी कि उनके उलमा ने छोड़ दिया, आजाद ना थी, क्योंकि खुदा ये चाहता था कि उलमा अपना काम ना छोड़े और मुतलीन अपना काम ना छोड़े, ये उम्मत बुराई से बचे और उलमा बुराई से बचाते रहे, दोनों ने अपनी अपनी ड्यूटी छोड़ दी। आज भी दोस्तों उम्मत मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जुल्म और बर्बरियत भी बहुत हो रहा, ऐसा नहीं गुना, मगर ये क्योंकि हम रहमतुल लिल आलमीन के उम्मत कम नहीं हुआ, जुल्म नाफरमानियां कम नहीं है, बहुत है, हराम काम बहुत हो रहे हैं, अखबार न्यूज चैनल साहब खोल के बैठे तो सोचेंगे ये इंसानों के बारे में खबरें आ रही कि जानवरों के बारे में। मगर मेरे दोस्तों पिछली उम्मतों ने बड़ी नाफरमानियां की, कैसे कैसे आजाब नाजिल हुए, कुरान करीम खुद शाहिद है, कुरान करीम की आयतें बता रही कि किस तरह से ऊपर आजाब नाजिल हुआ, समंदरों का आजाब आप देख रहे हैं, फतहना अब्वाब अस्समाई बिमाई मुनहमिर, अल्लाह फरमाता अभी जरा सा तूफान की खबर थी पूरा मुल्क अलर्ट हो गया, सबको सचेत कर दिया गया, अरे ये तूफान क्या हो जो पिछली उम्मतों ने देखा, फतहना अब्वाब अस्समाई बिमाई मुनहमिर, अल्लाह फरमाता हमने आसमान के दरवाजों को खोल दिया जोर के बहते पानी से, जोर दरवाजे खुल जाए ऊपर से पानी बेतहाशा गिरने लगे, कौन बचेगा, ये कोई सरकार बचा पाएगी, आज भारत की नाली को ही बड़ा अच्छा कंट्रोल कर लिया, अरे ये आजाब नहीं हुआ था, उम्मत मुस्तफा मौजूद है तबलीग कर रही है, और फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये उम्मत, आज भी रसूल के गुस्ताख मौजूद हैं,
कभी कार्टून बनता है, कभी कुछ बनता है। मेरे रसूल की शान उनको दिल, उनके दिल को दुख पहुंचाने की सारी कोशिशें की जा रही, लेकिन उसके बावजूद आजाद ना दिल नहीं हुआ। पिछली उम्मतों ने दिल दुखाया, फतहना अबवाब السماء بما انزلنا وفجرنا الارض عيونا। अल्लाह फरमाता आसमान से दरवाजे खोल दिया और जमीनों को भी फाड़ दिया, ऊपर से भी पानी, नीचे से भी पानी। फल तकल आला अम्रिन कद खुदे, ऊपर और नीचे दोनों से पानी मिल गया जितना अल्लाह ने चाहा, कोई बचा? कश्ती नूह में जो सवार हो गए वो बच गए। मेरे दोस्तों आदाब ऐसे ऐसे नाते जो साफ आंधी आई, फिर अरसलना अलैहिम रीह लतीफ। ये कौम हूद के बारे में, नबी हूद की कौम नाफरमानियां की उन्होंने, अल्लाह फरमाता है अरसलना अलैहिम रीह लतीफ, हमने उन जोर की आंधियां भेजी। हमेशा के लिए इस वाक्य को अल्लाह ताला ने कुरान में लिख दिया, मिल नहीं सकता। फरमाता है कितने जोर की आंधियां भेजी, आयत तक मफून, और वो ऐसी आंधी थी कि जिस तरफ से भी गुजरती उस चीज को गली हुई चीज की तरह बना देती, जैसे खत्म हो कोई चीज थी, ऐसा तूफान ऐसी आंधी। आज भी गुस्ताख इस धरती पे मौजूद है, उन्हें भी सचेत होना चाहिए। ऐलान उनको करो, बड़े से बड़े तूफान से बचना अगर है तुमको, मेरे नबी के दिल को दुखाना बंद करो। और ऐ उम्मत मुस्तफा तुम नबी के सच्चे फरमाबरदार बन जाओ, क्योंकि अब तक अजाब जब नाजिल होता तो कोई ना बचता, मगर क्योंकि मुस्तफा से खुदा को इतनी मोहब्बत है कि वो खुद कुरान में ऐलान फरमाता है मा कान अल्लाह लियुअज़्ज़िबहुम वअंत फीहिम। ए महबूब, जब तक आप हैं खुदा की ये शान नहीं कि वो अज़ाब नाज़िल करे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और ये उन लोगों के मुंह पर भी तमाचा है जो उनका भी जवाब है जो कहते हैं नबी जिंदा नहीं। आज इतनी गुस्ताखियों नाफरमानियों के बावजूद वैसा आजाब नाजिल नहीं हो रहा है, क्योंकि खुदा ने वादा किया जब तक मेरा महबूब है आजाब नाजिल नहीं होगा। तो आज आजाब नाजिल नहीं तो एक ही दलील के मुस्तफा जिंदा। बेशक बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। दोस्तों जब ऐसा नबी होगा जिसे हम सिखो, अल्लाह जानता है कि मुस्तफा को अपने उम्मतियों से बड़ी मोहब्बत है, नबी को अपने उम्मतियों से बड़ी मोहब्बत है। ये गुनहगार, ये नाफरमान अपनी नाफरमानियों को नहीं सोचते, इन्होंने अपनी खताओं के बारे में सोचना ही छोड़ दिया। ये रमजान गुजरेगा तो ये मस्जिदों में नहीं आएंगे, ये सजदों की तरफ नहीं आएंगे, ये नाफरमानियों में मुब्तला हो जाएंगे। इन्हें खुद अपने गुनाहों का ख्याल नहीं, मगर वो मुस्तफा 1400 साल पहले कयामत तक के मुसलमानों के गुनाहों को याद करके ये दुआ करता है कि रब्बे हबली उम्मती, ए रब मेरी उम्मत को बख्श दे। दोस्तों कुछ अपने को जोड़ो, आओ एक टारगेट बनाओ कि अब भी रमजान तो चला जाएगा मगर हम बदल कर ईद के दिन ईद करेंगे। हमारी ईद में नमाजें पढ़ा नहीं, हमें नमाज पढ़ना एक टारगेट कि हम मुस्तफा के नाफरमान नहीं रहेंगे। और सारी चीज कर लोगे, एक चीज सोच लो कि हमें नबी की नाफरमानी नहीं करनी है पूरी जिंदगी। जितना तुमसे मुमकिन हो सकेगा तुम पढ़ो ना खुदा की रहमत, मैं कहता हूं एक कदम पढ़ो वो 10 कदम आते। तुम एक टारगेट बनाओ कि ये रमजान हमें अपने अंदर बदलने के लिए, तब्दीली के लिए आया, अब हम नबी के नाफरमान नहीं होंगे। अब सुबह से लेकर शाम तक यही ख्याल कि नबी की नाफरमानी नहीं करनी है तो तुम फजर भी पढ़ोगे, जोहर भी पढ़ोगे, आसर भी पढ़ोगे, तुम माँ बाप की फरमाबरदारी भी करोगे, तुम किसी को सताओगे भी नहीं, किसी को दुख भी नहीं दोगे, तुम किसी को तकलीफ नहीं दोगे, तुम किसी हराम काम में नहीं रहोगे, तुम कभी किसी को गाली नहीं दोगे, तुम कभी झूठ नहीं बोलोगे, बल्कि कोई तुम्हें गाली देगा तो दुनिया ये देखेगी कि ये नबी का सच्चा गुलाम है, उस नबी का गुलाम है कि गालियां सुनकर भी तेरा मुस्कुराना याद है। ऐ ऐ सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों हम उस नबी के मानने वाले, दुश्मनों का राह में
काटे पिछा नया गालियां सुनकर भी तेरा मुस्कान आया। ये नबी के नाफरमान नबी की सुन्नतों को अपनाने की कोशिश कीजिए। ये रमजान हम सब के बीच में इसीलिए आया है। अल्लाह ताला हम सबको सच्ची बंदगी